हेलो गाइस, क्वेश्चन नंबर 1। क्या आप जानते हैं आग बरसाने वाला पेड़ कहाँ पाया जाता है? आंसर, मलेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या ऐसा भी पौधा है गाइस जिसकी शक्ल आदमी से मिलती है और उसे काटने या उखाड़ने पर उसमें से बच्चे जैसे रोने की आवाज़ आती है? यस गाइस, सही सुना आपने। मैड्रक नामक पौधा जो अफ्रीका में पाया जाता है, जिसे काटने या उखाड़ने पर बच्चे जैसे रोने की आवाज़ आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन। सबसे तेज गति से बढ़ने वाला वृक्ष कौन सा है? आंसर, बांस, जो सबसे तीव्र गति से बढ़ता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही नॉलेज वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का घंटा दबाना मत भूलिए। थैंक यू सो मच।